किसी भी कंपनी के एसी में लाउडली नॉइस आता है तो उस एसी को कैसे ठीक करें और उस एसी में किस लिए इतना लाउडली नॉइस आता है, लाउडली आवाज़ कर रहा होता है, उसे फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले आपको कुछ चीज़ों को ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप उस चीज़ों को ध्यान दे देते हैं तो आप आसानी से उसे ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों फ़िलहाल देखिए इस एसी में काफ़ी ज़्यादा आवाज़ होता है, काफ़ी ज़्यादा नॉइस इसमें आ रहा है। जब एसी चल रहा होता है तो आसपास के कमरे में इसका जो नॉइस है, नॉइस भी उस कमरे में पहुंच जाता है। तो फिलहाल आप देख सकते हैं जो रिमोट है, रिमोट भी इस एसी में रखने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा शेक करने लगा है। शेक करने से आपको ये समझ आ गया होगा एसी में कितना दिक्कत हुआ है। तो दोस्तों देखिए फ़िलहाल ये जो एसी का ब्लोअर है, ब्लोअर ये टूटने की वजह से एसी में काफ़ी नॉइस आ रहा है, दिक्कत आ रहा है। तो इसे रिप्लेस कर देने से आपकी जो ये समस्या ये बिल्कुल चला जाएगा। तो दोस्तों देखिए जो ब्लोअर है, इस ब्लोअर टूटने की वजह से इतना सारा प्रॉब्लम हो रहा था। तो दोस्तों अच्छा लगा तो